हेलो गुड मॉर्निंग दोस्तों, कैसे हो भाई आप लोग। होप आप सब ठीक हो गए। तो बस भाई आज यहाँ से हमने अपना जो है ना काम का स्टार्ट किया है। तो आपको पता है अपनी सिटी की रूटीन होती है काम की सारी। तो बस यहीं से आज जो है ना काम स्टार्ट किया। मैंने कहा आपको दिखाते हैं भाई, तो आप पूरा व्लॉग जो है ना काइंडली एंड तक देखना। तो आपको दिखाएंगे आज पूरा दिन हमारा जो है ना सिटी में कैसा गुजरा है। तो चले भाई, अभी हम निकले अपनी जो है ना, यहीं पे सो गए थे रात को, क्योंकि रात को मेरी जो है ना बुक ख़त्म हो गई थी, तो मैंने यहीं पे रीसेट की। अब यहाँ से हम निकलेंगे तो भाई सीधा जो है ना रात को जो ट्रेलर यहाँ पे छोड़ा था ना, अब वो रिसीव हो गया होगा, एम्प्टी हो गया होगा। तो बस हम जो है ना भाई उसको उठा के अब चलते हैं वापस यार्ड में और देखते हैं आगे आज हमारा सिटी में जो है ना क्या क्या काम है। तो ये देखो, जैसे ये भाई लोग हैं यहाँ पे खड़े हैं, इनका तो ये होता है ना कि ये अपना ट्रेलर भाई लेके ना साथ आते हैं, ये हाईवे वाले ड्राइवर हैं। तो बस इन्होंने रात को डिलीवरी की। अब ये क्योंकि रात को आपकी बुक चल रही थी तो इन्होंने अपनी यहाँ पे ना सो गए। तो अब हम क्या करते हैं, हम यहाँ पे ट्रेलर ड्रॉप कर देते हैं, क्योंकि हमने तो सुबह, हमें अलाउ होता है ना, हम सिटी के ड्राइवर हैं। तो हम यहाँ से अब सुबह अपना ट्रेलर उठाते हैं, क्योंकि रात को हम सो जाते हैं, अपनी बुक रीसेट कर लेते हैं और फिर जो है ना उस हिसाब से आगे काम स्टार्ट करते हैं। तो आज आप देख रहे हो भाई, जैसे कि जैसे धूप भी है, बादल भी हैं, तो जो है ना जिसको कह रहे हैं मिस्टी सा अजीब सा मौसम बना हुआ है। तो देखो बारिश आती है कि नहीं, या धूप आ जाती है, कुछ कह नहीं सकते, आपको पता है वेदर का। तो ये देखो भाई अपना जो है ना, आपको बताया था हर व्लॉग में कि इस काम का जो है ना आपको साथ साथ दिखाएंगे। अब ये देखो इन भाई ने रोड बनानी शुरू कर दी है उसके आगे, क्योंकि इन्होंने जो पिलर शिलर हैं वो सारे खड़े कर दिए हैं, उनके अंदर कंक्रीट भर लिया है, उसकी जो कहते हैं ना बेस फाउंडेशन जो भी थी सब रेडी हो गया है। अब वो जहाँ पे इसने जो है ना आगे रोड में खाली इन्होंने ऊपर बना लिया, बाकी बस इसके जो जैसे ये भीम शीम आएंगे उसके बाद ऊपर लोड डालेंगे, रोड बनाएंगे। तो ये करते करते भी भाई ये जो है ना पूरा समर ले ही जाएंगे। ये देखो भाई, ये आगे जो है ना ये ट्रकिंग का स्कूल है भाई, ये न्यू वे। तो ये देखो स्टूडेंट ड्राइवर लिखा हुआ है ऐसे भाई, ये जो भाई जो ट्रक का लेते हैं ना लाइसेंस, तो ऐसे इसमें उनको ट्रेनिंग दे रहे हैं। अब ये भाई ऐसे अंदर बैठे हैं जैसे बिल्लियां बैठी होती तो बेचारी, ये ऐसे दे झांक रहे थे। हम भी ऐसे ही थे भाई, जब नए नए आए थे ना, तो ट्रक जो था ना अपना चलाने की बजाय पास से गुजरता तो उसको बड़े गौर से देखते थे कि यार हम भी ऐसे ही ना अकेले चलाएंगे अभी थोड़े दिन। और बस ऐसे ही भाई सारे यहीं से सीख के आते हैं, गलतियां शलतियां करके सारे ऐसे ही आते हैं। कोई भी आपको पता है शुरू से तो सीखा नहीं होता किसी ने ट्रक। तो बस ऐसे हम भी गलतियां करते रहे और अब जो है ना थोड़ा बहुत ठीक कर लेते हैं। गलतियां तो अब भी हो जाती हैं, आपको पता है लाइफ सारी ऐसे ही सीखने में गुजर जाती है। इंसान तो कभी भी परफेक्ट नहीं हो सकता। तो बस ये है कि ऐसे ही चलता रहता है भाई। लो हम आ गए यहाँ पे, इसी का ट्रेलर था कंपनी का, हमने अंदर छोड़ दिए, पेपर भी इसको डोर पे लगा दिया। तो अब इसको ट्रेलर को हम गुड बाय कहेंगे। अब निकलेंगे यहाँ से और अपना चलेंगे उधर ट्रांजिक्स की तरफ। वहाँ पे जाके ना हमें पहली डिस्पैच आ गई हुई है कि वहाँ पे क्या लोड हमने करना है। वहाँ से एक ट्रेलर उठाना है हमने, तो उसको लेके जाना प्रैट्स, वहाँ पे उसकी डिलीवरी है, फिर उसके उसको सिस्को में छोड़ देना है। जो भाई तो इधर रहते हैं ये ना, यहाँ यूएस कैनेडा वालों को सिस्को का तो सबको ही पता है, बहुत बड़ी कंपनी है पूरे नॉर्थ अमेरिका में। ये भाई जैसे ना ऐसी कंपनी है जो रेस्टोरेंट्स के अंदर इस तरह ना डिलीवरियाँ करती है, जैसे मैकडोनल्ड, टिम मॉर्टन और इस तरह की चीज़ें ना, उनको ये डिलीवर करते हैं फूड। बाकी जो देसी या इंग्लिश जितने भी खाने शाने वाले रेस्टोरेंट है ना, सब में देती हैं। तो ये देखो भाई, ये हमारा रिजाना का बहुत बड़ा जो है ना ये कंक्रीट का प्लांट है। यहाँ पे कंक्रीट मिक्स होता है सारा, और वो गाड़ियाँ नहीं आप देखते घूमने वाली अक्सर दिखा रहे, तो वो सारा ऑलमोस्ट इधर से ही आता है। बड़ा यही है, बाकी भी हैं छोटे तो, लेकिन ये यहाँ पे ज्यादा आते हैं। आपको बोला था भाई समर आ गया है। अब जो है ना ये सारे भाई जो है ना ग्रेवल वाले वो निकल आएंगे। और जनाब ये देखो कितनी लाइनें शाइनें लगी हैं, कोई डंप कर रहा है, क्योंकि ये डंप साइड है सिटी की, आपको पता है। तो इस साइड पे सारे जो है ना डंप वाले भाई आ जाते हैं इस टाइम। ये देखो एक आप हमारे आगे जा रहा है, एक भाई ये जो है ना, ये दूसरा वो है लोडर उठाने वाला, ये भी इन्हीं का ही जो क्या कहते होते हैं, ताए चाचे के बेटे हैं। ये आपस में इस तरह जो ना ये लोकल जाते हैं, जैसे जहाँ पे मिट्टी उठानी करनी, जो क्रेन या लोडर यूज होता है ना, तो ये उसको भी हॉल कर रहे होते हैं साथ साथ। वो देखो एक भाई वो जा रहा है, एक हमारे आगे। तो हमने तो इधर से राइड करके आगे भाई अपना ट्रांजैक्स यार्ड में आ गए। तो अब यहाँ से ट्रेलर उठाते हैं भाई अंदर आके, और यहाँ से जो ना अपना लेके निकलते हैं अपना सीधा प्रेस की तरफ। चलो अपना ट्रेलर भाई खड़ा किधर है, उस साइड पे है कहीं पे ना। लो हमने ट्रेलर उठा लिया भाई अपना, और बस यहाँ से अब हम निकलेंगे और सीधा जनाब चलेंगे प्रेस में। ये देखो भाई अपना आगे हमें बहुत सी अंदर, सुबह का टाइम है। तो बस यहाँ से निकलते हैं भाई। अब ये हमारे आपको पता नेबर है आजकल, इनका भी ठीक है, ये विंटर में जो है ना करते हैं भाई स्नो रिमूविंग का। और समर है तो समर में ये लोग जो है ना वो करेंगे गार्डनिंग शार्डनिंग, ये वो घास शास काटने वाला, लैंडस्केपिंग का, इस तरह का जितना काम है ना वो करते हैं। तो ये देखो भाई ये लवक वाला भाई जा रहा है ना, अब इसको याद रखना भाई, इसने मैं आगे तक जो है ना तंग करना, ये भाई सीधा सिस्को ही जा रहा है। तो ये देखो ये जो है ना भाई लाइट अभी तक बंद है। तो हम आगे भाई इधर प्रेयर्स में,
तो अभी यहाँ पे जो है ना इसकी देखते हैं अंदर जाके डिलीवरी का क्या सीन बनता है, कौन सा डोर मिलता है। तो उसके बाद सामने ना वहाँ से ब्रेकफास्ट करेंगे। आपको पता जब सिटी करता हूँ ना तो ब्रेकफास्ट भाई इधर से लेते हैं, वो टिम होटल में सामने ही है इसके। तो ये है कि पार्किंग का इशू था। लो भाई हम वहाँ पे गए, अपने साथ तो हो गया प्रैंक। उधर गए हैं भाई, उन्होंने कहा भाई आपकी ये जो है ना डिलीवरी आज प्रैट्स की इसमें है ही नहीं है। तो जो बस डिस्पैच में कुछ ऊपर नीचे हो गया था, ये सारा लोड इधर सिस्को आना था। तो खैर कोई नहीं, हम सिस्को ही आगे। भाई ये देखो ये जो है ना खड़े हैं ट्रक शक भाइयों के, ये रात की जो है ना इनकी स्विचेस करती हैं। वो देखो ये ट्रक वाला आ गया ना भाई इधर। ये कंपनी जो है ना मोस्टली इन्हीं का सिस्को का ही काम करती है। अब ये भाई की अंदर से मैं डोर ले आऊँ, पहले इसको मिला है, अब ये लगा रहा है बैग यहाँ पे। तो आज के दिन में ये देखो लगा ली, तो फिर हम भी जो है ना लगा लेंगे। तो बस भाई हमने भी लगा लिया, ट्रेलर को जो है ना लैंडिंग गेट ड्रॉप कर दिए। तो ये दिखाता हूँ भाई इनका जो है ना ऑटोमेटिक जो है ना चौक का सिस्टम है कि जब तक ये नहीं लगता लाइट ग्रीन रहती है वो अंदर से काम नहीं स्टार्ट करते। तो हमने इसको यहाँ से भाई पकड़ा, ऐसे इसको खींच के ले गए आगे। और इसको आगे ना अपने जो, अगर तो 2 एक्सलों वाला है तो पहले में डाल दिया, अगर 3 वाला है तो भाई फिर भी पहले में ही डालना, क्योंकि इसकी लेंथ इतनी होती है। तो यहाँ पे इसको लगा दिया, साथ ही आपने देखा था लाइट रेड हो गई। तो ये जो है ना अब यहाँ से हम इसका अपना किंग पिन लेके और इसको जनाब ड्रॉप करके निकलते हैं। अब हम यहाँ से निकल रहे हैं। तो ये देखो इनका शंटर है भाई, ये इन्हें ना शंटिंग करता है, इनके ट्रेलर आगे पीछे मूव करता है, जो लोग ड्रॉप कर जाते हैं ना तो उनके ये करता है। तो खैर अब हम यहाँ से निकलते हैं भाई, और अभी जो है ना सीधा चलते हैं उधर टिम हॉर्टन, उधर से करते हैं ब्रेकफास्ट। और उसके बाद भाई अपनी पास अब अगली डिस्पैच आ गई हुई है, लेकिन अभी जो है ना आपको पता है हम लोग उधर ही थे, उधर से सारा ये कर रहे थे, तो अभी तक ब्रेकफास्ट नहीं किया। तो अब यहाँ पे चलते हैं। बस यहाँ पे हमने भाई अपना ब्रेकफास्ट डाउन कर लिया टिम हॉर्टन पे। अब वो पता है पूरा जो है ना कॉफ़ी शॉफ़ी और जो हमारा मफ़न होता है वो हम साथ ही रख लेते हैं, और वो रास्ते में ही खाते जाएंगे, क्योंकि इस वक्त टाइम जो है ना ज़रा फास्ट कम करने वाला होता है, क्योंकि सिटी का ये जो है ना बिजी टाइम होता है। क्योंकि ये देखो भाई, ये देखो आज जो है ना ये सामने अपने आपको पता है रिफाइनरी है। तो ये मैं इनकी जो ज़्यादा गैस हो जाती है ना इकट्ठी, तो उसको ऐसे यहाँ से निकाल देते हैं जला के। तो ये देख लो भाई कैसी ज़बरदस्त चीज़ है इनकी बनाई हुई। तो यहाँ से भाई हम आ गए अपना जो है ना यार्ड में। अब यहाँ से हम लेते हैं लेफ़्ट, और फिर अंदर जो है ना अपना ट्रेलर उठाते हैं, और भाई हम निकलते हैं इधर से। पहले हम शायद जो है ना अंदर जाके पेपर दे के आते हैं। ये देखो भाई, ये भाई जो है ना ये ख़राब हो गया था, इसकी जो है ना वो सेफ्टी एक्सपायर हो गई थी, तो अब ये जा नहीं सकता था। तो भाई इसको उठा के लेके जा रहा है। तो ये भाई ट्रेलर हमने अपना जाने वाला हुक करना है। अब ये भाई हुक नहीं हुआ, ये देखो ये भाई जिसने ट्रेलर लगाया ना यार वो बहुत गलत लगा गया। और अब यहाँ से इसको लेके भाई निकलना है। अब मैं आपको दिखाता हूँ ये हुक भी जो है ना, पहले तो हम इसके बिल्कुल सामने लेके आते हैं और डायरेक्ट हुक कर लेते हैं। अब ये देखना ये पिन है और ये देखो यहाँ पे है, तो इसको थोड़ा और इधर लाएंगे, इसको एंगल करके ना हमने हुक करना है, टेढ़ा करके। तो भाई जिसने भी ट्रेलर लगाया ना वो देखो भाई ये बिल्कुल उसके पास से होके गुजरा है। तो शुक्र है कि इस साइड पे एक ट्रेलर नहीं था, वरना हमें पहले वो निकाल के मूव करना पड़ना था, फिर इसको उठा के निकलना था। तो खैर बड़ा ट्रिकी से था, लेकिन कोई नहीं, हमने निकाल लिया। अब यहाँ से निकलते हैं भाई। तो इसको जो है ना, तो बस सीधा भाई अब जो है ना उधर चलते हैं अपना, जिधर इसकी डिलीवरी अमटेरा में है। इसकी डिलीवरी पिकअप है इसकी, सॉरी डिलीवरी नहीं है, इसकी पिकअप करनी है हमने अमटेरा जाके। आपने देखा ही होगा अमटेरा, जहाँ से हम जो है ना वो क्या कहते हैं उसका, वो जो गत्ते शत्ते होते हैं वो सारे रिसाइकल हो रहे होते हैं, उनकी बेल्स बनी होती हैं, बस अब वो हमने उठाना और निकलना है वहाँ पे ना। तो ये देखो भाई अब हम इस साइड पे आ गए हैं इसके। तो ये जो है ना दोनों साइड से ट्रैफिक जो है ना, आपको मैंने कहा जिधर से भी दिखाऊं ट्रैफिक सिंगल होकर चल रही होती है। अब यहाँ पे बड़ा टाइम ज़ाया होता है भाई आजकल ना। तो ये भाई हम आगे सीधा अपना मटेरा, आपने पहले भी देखा होगा इनके, हम जो है ना यहाँ से लोड करते हैं। तो बस अभी अंदर ऑफिस चलते हैं, उनको सारा अपनी इन्फॉर्मेशन दे दिया भाई। उन्होंने कहा जाओ स्केल पे खाली का फुल वेट करके फिर डॉग पे लगाएंगे, फिर वो लोड करेंगे, और जनाब फिर इसको हम स्केल पे आएंगे। अभी हम पूरा जैसे ये ट्रैक्टर और ट्रेलर पूरा लोड स्केल पे ले आते हैं ना, जब हमने लोड करवा लेना फिर एक्सल बाय एक्सल आना, पहले फ्रंट वाले, फिर ट्रैक्टर के बैक वाले, फिर ट्रेलर के। तो ऐसे वो करके ना, क्योंकि ये यूएस जाना होता है भाई लोड ने। तो यूएस में आपको पता है कि वहाँ पे जो है ना सख्ती बहुत ज़्यादा है इसकी ना वेट की, क्योंकि वो जो है वेट के ऊपर बड़ी सख्ती करते हैं, रोड्स के ऊपर बहुत बड़ी बड़ी टिकटें देते हैं। तो खैर भाई ये देखो, ये सामने आपको बताया था भाई कनोला प्लांट बन रहा है, बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है, इधर काफ़ी काम हो रहा है, जॉब्स भी बड़ी आएंगी, लेकिन देखो कब ये पूरा होता है और कब जॉब्स आती हैं लोगों की। तो आजकल आपको पता है क्योंकि काम स्लो हैं सारे, तो अच्छा ये जल्दी जल्दी कंप्लीट हो जाए ताकि नए लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा जॉब मिल सके। तो ये देखो भाई ये इनका सारा इधर ये लोडर भाई है, ये प्लांट का जो है ना यहाँ से अंदर फेंकता रहता है ये गत्तों को, और फिर ऐसी बेल्स बन के बाहर आती रहती हैं। अंदर भी बहुत बड़ा प्लांट है, पर ये वो अंदर जाने नहीं देते भाई, वो बनाने नहीं देते वीडियो शीडियो, क्योंकि वो उनका कोई होगा अपना सिस्टम जिसकी वजह से वो नहीं बनाने देते। तो ये देखो भाई इनके पास लगता है सामान काफ़ी इकट्ठा हो गया हुआ है।
तो ये डॉग मिल गई थी हमें भाई। अब यहाँ से जो ना इसको पूरा लेके जाते हैं इधर और एंगल बना के इसको बैक करते हैं और उसके बाद वेट करते हैं इनके लोड का। तो ये भाई लोड अपना डन हो गया था, हमने सारा स्केल वगैरह करा के ओके कर दिया। तो मैंने कहा भाई क्या बार बार आपको दिखाना, जो है ना बस आपको पता तो लग ही गया कि क्या सिस्टम है सारा। तो बस अब जो है ना इसको बैक करके यहाँ से जो है ना वापस निकलते हैं। तो यहाँ से हम निकलेंगे भाई, अब सीधा जाएंगे अपनी यार्ड में और जनाब इसके पेपर शेपर देंगे आपको वहाँ पे। अब आप देख रहे हो बादल भी वही बड़े तेज़ हो गए हैं, जैसे ज़्यादा हो गए हैं। तो देखो बारिश का सीन बनता है कि नहीं बनता, अभी तो कुछ नहीं, जैसे टूटे टूटे से बादल हैं, कुछ कह नहीं सकते। तो बस ये देखो भाई अब तो ज़ोरे ज़्यादा इस साइड पे हो गए हैं। आपको पता है सिटी में ज़्यादा होते हैं, उस साइड पे कम, कभी उधर ज़्यादा कभी सिटी में कम, तो ऐसे ही होता है। समर की बारिश आपको पता ही ऐसे ही चलती है। तो बस ये हम लोग भाई अपना रास्ते में जा रहे हैं। तो अभी हमारी जो है ना भाई डिस्पैच से बात हो गई है, उन्होंने कहा भाई साहब ये आपका आखिरी लोड है, ले आओ और एक लोड और करना है शायद। हाँ एक लोड आ गया भाई, और हम अभी डिस्पैच में ना दोबारा मैसेज आया, उन्होंने कहा भाई कि एक आखिरी लोड और है। तो अब ये इसको भाई इधर छोड़ेंगे हम लोग यार्ड में, और अपना यहीं से एक ट्रेलर इसी यार्ड का ना कंपनी का ना एक लेके जाना है और उसको छोड़ के आना है। तो बस ये ट्रेलर भाई हमने इधर ड्रॉप कर दिया हुआ है, इसको इधर ही वो देख लो पैड शैड नीचे रख के कर दिया। और ये इसके पेपर हैं भाई हम लेके आए, क्योंकि हाईवे वाले भाई ने लेके जाना है। तो इसको हम जो ना अंदर लाजमी छोड़ देंगे ताकि उनको प्रॉब्लम ना हो। तो ये भाई हम यार्ड में जा रहे हैं, लो भाई जल्दी जल्दी चलें वरना ये यार्ड वाला भाई निकल गया ना तो फिर हमें अंदर जो है ना छोड़ने नहीं पड़ेंगे। तो मैंने ज़रा नीचे, मैंने कहा वॉशरूम भी यूज़ कराएंगे इसकी बने, तो आपको भी दिखाते हैं नीचे भाई। चलो वैसे तो हमने ग्रीन बॉक्स में रख देने थे, आप अंदर देंगे। तो ये भाई हम आगे नीचे, अब बस अब फटाफट जो है ना इधर यूज़ कर लें फिर निकलते हैं और अपना जो है ना ऊपर वापस। और ये आगे भाई हम ऊपर सीढ़ियाँ लेके और अभी जो है ना वो पेपर हमने फेंक जाएंगे, भाई को ऊपर दे दिए हुए हैं। तो अब यहाँ से हम सीधे निकलते हैं भाई अपना यहाँ से, और जनाब जो है ना जाके अपना इसको ट्रेलर को इसको हमने ना बस उधर छोड़ के आना है और उधर से एक ट्रेलर लेके वापस आ जाना है और उसके बाद भाई डन और अपनी छुट्टी। तो बस ये देखो भाई ये जो है ना यहाँ पे इसको ड्रॉप कर दिया। अब बादल भाई और गहरे हो गए हैं, जो है ना हो सकता है बारिश का सीन बन जाए, शाम को ना हो अभी रात को तो बन ही जाएगा। तो बस यहाँ से भाई हम लेके निकल गए थे, हमने कहा ज़रा स्पीड मारें जल्दी जल्दी दे के आए भाई, ये ट्रेलर उधर छोड़ के आए। तो उसके बाद जो है ना आगे निकलते हैं घर, इससे पहले बारिश आ जाए जाके कुछ जो है ना एंजॉय करते हैं। तो बस ये आ गया था भाई इधर यार्ड में, उस ट्रेलर को छोड़िए। देखो भाई 4 डबल पाइकें भाई बना रहे हैं। अब ये भी निकलने का टाइम हो गया, क्योंकि शाम का टाइम हो गया ना। तो ये भी भाई शाम को जो है ना आपको पता है स्विचें होती हैं, जैसे कोई कैलगरी की तरफ जाएगा उधर स्विच करेगा, कोई एडमिंटन की तरफ जाएगा, कोई विनीपेग की तरफ जाएगा। ये देख लो 1 2, और ये पिछला बाइक का एक ही खड़ा है, वो तीसरा और चौथा वो इनमें से कोई ट्रेलर उठा रहा होगा भाई। वो बस ये भाई हमने इधर से अब निकल पड़े हैं वापसी के लिए। और ये देखो भाई अभी बादल जो है ना और हो गए हैं, तो हो सकता है बारिश का, अब देखते हैं क्या बनता है, कल तक पता चल ही जाएगा। आपको भी अगर हुई तो ज़रूर दिखाएंगे, शेयर करेंगे आपके साथ। तो बस अभी वापस जाएंगे भाई और जाके ना इस ट्रेलर को छोड़ेंगे और गाड़ी लेंगे और निकल जाएंगे, क्योंकि आज रात का कुछ काम नहीं है हमने, क्योंकि अपना दिन में अपनी बुक पूरी कर ली है। तो अब कल अर्ली मॉर्निंग फिर शुरू करेंगे। तो ये देखो भाई यहाँ से अब ये भाई की अभी डिलीवरी का टाइम हो गया, रिलायंस लॉजिस्टिक। ये देखो भाई ये भाई साहब आ गए हैं, अब ये अंदर जाएंगे अपनी डिलीवरी करेंगे। और ये पता नहीं कहाँ से हैं बेचारे, ये जो है ना अपना घूमते फिरते रहेंगे। हाईवे वालों का तो भाई क्या बात है, तंजगरा वो जो है ना इतनी इतनी दूर निकलते हैं। हम भी पहले चले जाते थे भाई, अब नहीं दिल करता इतनी दूर जाओ। आजकल आपको पता है काम पहले ही बड़ा स्लो है, तो इतनी दूर जाके जो है ना फंस जाओ, बाद में लोड ना मिले, उधर बैठे रहो पल्ले से, जो इसको कहते हैं ना जेब से पैसे बनने के हैं, अपने पैसे लगा के खाते पीते रहो और आ जाओ। सिटी में ये है कि चलो कुछ नहीं है तो भाई घर चले जाओगे। आप देख रहे हो भाई अब ये शाम का टाइम है, देखा रोड कैसे भाई फुल जो है ना फुल बड़ा फुल जो है ना भरी हुई जा रही है गाड़ियों से, क्योंकि ऑफिस टाइम खत्म हो गए हैं, लोग घरों को जा रहे हैं। तो अपना भी भाई ये देखो ना, ये देखा सारा जो है ना खाली होना शुरू हो गया इंडस्ट्रियल एरिया। ये भाई पैदल ही बेचारा मेरी तरह निकल पड़ा, इसने कहा चलो कोई नहीं, आई गाड़ी नहीं तो पैदल वॉक करते जाते हैं। तो खैर अपनी गाड़ी आपको पता है जैसी भी है पुरानी है टूटी है, लेकिन भाई वो पैदल नहीं जाने देती, ये उसकी मेहरबानी है, वो हमें साथ लेके जाती है। उसने कभी इस तरह रास्ते में तंग नहीं किया। यहाँ से निकलते वक्त कभी कभी कर लेती है, चलो हम बैटरी के साथ उसको ना जो है ना लगा के उसको स्टार्ट कर लेते हैं, लेकिन रास्ते में उसने कभी नहीं किया। तो बस इस ट्रेलर को भाई यहाँ पे छोड़ते हैं इस साइड पे लगा के ना, क्योंकि ये आगे तो उन्होंने बंद किया हुआ है, क्योंकि जब भी बारिश होती है इधर भाई ये जीप से खड्डे बन जाते हैं और ट्रक फंसते हैं ना। और अगर इधर अब फंस जाए कोई दूसरा ट्रक इधर ना हो रात को जैसे या किसी टाइम, तो भाई फिर जो है ना टो ट्रक बुलाना पड़ता है, तो वो बॉस को बड़े खर्चा लगता है। तो उससे बेहतर है उन्होंने बंद कर दिया हुआ है। तो अब ये यहाँ पे हम भाई इसको यहीं पे साइड पे लगा के गाड़ी लेके निकलते हैं भाई। थैंक यू सो मच आपने वीडियो देखी।